आईपी वर्जन 6 को 3 तरीके से कॉन्फ़िगर किया जा सकता है, स्टैटिक, डायनेमिक यानी कि डीएचसीपी के थ्रू, और ऑटो कॉन्फ़िगर। 3 तरह से हम आईपी दे सकते हैं, जबकि आईपी वर्जन 4 के पास सिर्फ 2 तरह से आईपीज़ कॉन्फ़िगर करने का प्रोसेस था, एक स्टैटिक और दूसरा डायनेमिक। तो हमने आईपी वर्जन 6 और आईपी वर्जन 4 दोनों को कंपेयर कर लिया है। आईपी वर्जन 4 32 बिट का एड्रेस यूज़ करता है, जबकि आईपी वर्जन 6 128 बिट का एड्रेस यूज़ करता है। आईपी वर्जन 4 बाइनरी नंबर सिस्टम में काम करता है, जबकि आईपी वर्जन 6 हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में करता है। आईपी वर्जन 6 128 बिट का एड्रेस है और ये हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में यूज़ करता है। इसके जो 128 बिट है वो 64 बिट और 64 बिट में डिवाइड होते हैं। फर्स्ट 64 बिट जो इसका प्रीफिक्स है उसमें से पहले 3 क्वार्टर इसकी नेटवर्क आईडी होते हैं, और जो फोर्थ क्वार्टर है वो सबनेट आईडी होती है यानी 16 बिट की, और पोस्ट फिक्स यानी होस्ट बिट होता है इसका। इसके प्रीफिक्स में भी 4 क्वार्टर होते हैं और पोस्ट फिक्स में भी 4 क्वार्टर होते हैं। लेकिन आफ्टर ऑल सिस्टम तो आके बाइनरी नंबर सिस्टम में ही काम करता है। तो हेक्साडेसिमल को हम बाइनरी से रिलेट करें अगर, तो हेक्साडेसिमल फॉर्मेट जो है वो 0 to 9 और A to F कैरेक्टर्स यूज़ करता है। जब हम उसको कन्वर्ट करते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम में, तो बाइनरी नंबर सिस्टम में कन्वर्जन लास्ट में हमने देखा है, तो बाइनरी में कन्वर्ट कर लेते हैं और इसी पर सिस्टम काम करता है। तो आफ्टर ऑल आपको बाइनरी नंबर सिस्टम में ही यूज़ करना पड़ता है, लेकिन आप डिफ़ाइन करते समय जो नंबर्स यूज़ करोगे वो 0 to 9 और A to F का होगा, यानी 10 की जगह A, 11 की जगह B, 12 की जगह C, इस तरह से यूज़ होता है। रूल्स की अगर हम बात करें तो ये 8 क्वार्टर में डिफ़ाइन एड्रेस है जो हेक्साडेसिमल फॉर्मेट में यूज़ किया जाता है। इसमें जो आपके कैरेक्टर्स यूज़ होते हैं वो 0 to 9 और A to F यूज़ करता है। 2 पार्ट में डिवाइड होते हैं, प्रीफिक्स और पोस्ट फिक्स में। तो हम नेटवर्क आईपी और ब्रॉडकास्ट आईपी, नेटवर्क आईपी और होस्ट आईडी इसमें डिफाइन करते हैं। आईपी एड्रेस देते समय हमें 3 तरह से कॉन्फ़िगरेशन करनी होती है, यानी 3 तरह से हम सिस्टम को आईपी वर्जन 6 डिफाइन कर सकते हैं। स्टैटिक यानी मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन, दूसरा डायनामिक यानी डीएचसीपी के थ्रू, डीएचसीपी v6 आप कॉन्फ़िगर करोगे और उसके थ्रू ये आईपी उठाएगा। एक थर्ड तरह का नया इंट्रोडक्शन है जो आईपी वर्जन 4 में नहीं था, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन। तो हम ऑटो कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जितने भी एनआईसी कार्ड हमारे आईपी वर्जन 6 में आते हैं उन्हें एक ऑटो कॉन्फ़िगर्ड आईपी मिल जाती है, लिंक लोकल आईपी। ये लिंक लोकल आईपी जितने भी एनआईसी कार्ड आपके आईपी वर्जन 6 के नेटवर्क में आएंगे ऑटो जनरेटेड सबके पास आता है। मैं इसका आपको प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगी। पैकेट ट्रेसर पे हम एक सिस्टम में आपको आईपी वर्जन 6 का 3 तरीके से दिखाते हैं, स्टैटिक कॉन्फ़िगरेशन, इसके अलावा डायनेमिक यानी डीएचसीपी v6 के थ्रू कॉन्फ़िगरेशन, और थर्ड हम देंगे ऑटो जनरेशन के थ्रू। तो आईपी वर्जन 4 में भी 3 तरह की आईपी होती थी, अपीपा आईपी, प्राइवेट आईपी और पब्लिक आईपी। ठीक इसी तरह आईपी वर्जन 6 भी 3 तरह से रिजर्वेशन लेता है। लिंक लोकल आईपी, जो अभी मैंने कहा ऑटो कॉन्फ़िगर्ड पर आपको आईपी मिलेगी, वो लिंक लोकल अपीपा आईपी की तरह वर्क करती है। दूसरा यूनिक लोकल प्राइवेट आईपी की तरह वर्क करती है, और ग्लोबल पब्लिक की तरह। यहाँ पर देखिए एक सिस्टम के अंदर एक सिस्टम लेते हैं जिसपे आईपी वर्जन 6 कॉन्फ़िगर करने की कोशिश करते हैं। तो ये कितने तरह से हमें आईपी कॉन्फ़िगर करने का ऑप्शन दे रहा है, डीएचसीपी, ऑटो कॉन्फ़िगर और स्टैटिक। 3 तरह से आईपी वर्जन 6 कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ऑटो कॉन्फ़िगर्ड पर अगर आप देखें तो लिंक लोकल एड्रेस लिखा हुआ है, क्योंकि ऑटो कॉन्फ़िगर आपका एज अ अपीपा आईपी की तरह ऑटो कॉन्फ़िगर्ड हो जाता है। जैसे आप आईपी वर्जन 4 में भी कहते थे कि डीएचसीपी नहीं मिल रहा है, डीएचसीपी नहीं है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम अपने से एक आईपी उठा देता है। ठीक इसी तरह यहाँ पर ऑटो कॉन्फ़िगर्ड आईपी पर लिंक लोकल आईपी ऑटो कॉन्फ़िगर्ड हो जाती है अगर डीएचसीपी नहीं है, और अगर ऑटो कॉन्फ़िगर लेते हैं तो भी लिंक लोकल आईपी आपकी वर्क करने लगती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि आईपी वर्जन 6 3 तरह से कॉन्फ़िगर होता है, डीएचसीपी, ऑटो कॉन्फ़िगर और स्टैटिक। 3 तरह से हमारी आईपी वर्जन 6 डिफाइन हो सकता है। अब हम लिंक लोकल, यूनिक लोकल और ग्लोबल आईपी की रेंज देखते हैं। अगर सबसे पहले हम देखें, ये 3 तरीके हैं जिसके थ्रू हम आईपी वर्जन 6 डिफाइन करते हैं। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि आईपी वर्जन 6 के 3 रिजर्व जो क्लासेज हैं वो है लिंक लोकल पहला, यानी एज अ अपीपा आईपी। इसकी जो रिजर्व्ड रेंज है, हर की एक रिजर्व रेंज आईपी वर्जन 6 में भी है, जैसे आईपी वर्जन 4 में होती थी।
अपीपा आईपी के लिए 169.254.0.0 से लेकर के 169.254.255 तक। प्राइवेट आईपी 3 क्लासेस की होती थी 10 के नेटवर्क की, 172.16.0.0 से लेकर के 172.31.255 क्लास बी के लिए रिजर्व थी प्राइवेट आईपी के लिए। और अगर क्लास सी की प्राइवेट आईपी हम देखें तो 192.168.0.0 से लेकर के 192.168.255 तक प्राइवेट आईपी के लिए रिजर्व थी। यहाँ पर यूनिक लोकल की आईपी एज अ प्राइवेट आईपी हैंडल होती है और ग्लोबल आईपी एज अ पब्लिक आईपी यूज होती है। तो रिजर्व रेंज देखिए, लिंक लोकल की आईपी जो है वो FE80:10 है, यूनिक लोकल की आईपी FC00:7 है और ग्लोबल आईपी 2000:3 है। तो ये रिजर्व रेंज है। इसके अलावा लूप बैक एड्रेस 1 है। इस तरह से कई सारे हमारे आईपी वर्जन 6 में भी रिजर्व्ड रेंज है। इस रेंज को कैसे हम डिफाइन करेंगे या कैसे पहचानेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले लिंक लोकल की आईपी हम देखते हैं, यानी FE80:10 को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं वो देखते हैं। लिंक लोकल इज जस्ट लाइक अ प्राइवेट आईपी। लिंक लोकल इज जस्ट लाइक अ अपीपा आईपी, अपीपा आईपी यानी ऑटोमेटिक प्राइवेट आईपी एड्रेसिंग। आईपी वर्जन 4 में इसकी रिजर्व रेंज है 169.254.0.0 से लेकर के 169.254.255 लेकिन आईपी वर्जन 6 में अगर हम लिंक लोकल की आईपी देखें तो ये है FE80:10। यहाँ /10 आपका सबनेट मास्क की है, यानी कितने बिट आपके रिजर्व किए गए हैं वो दिखा रहा है। तो FE80 के अगर हम 10 बिट को रिजर्व कर दें, इसके लिए सबसे पहले हम इसको बिट्स में कन्वर्ट करते हैं, यानी बाइनरी नंबर सिस्टम में हम कन्वर्ट करते हैं। तो बाइनरी नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करने के लिए F की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1111 हो जाएगी और E की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1110 हो जाएगी और 8 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1000 हो जाएगी। तो इस तरह से हम इसको पहले बाइनरी नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करते हैं। 1111 F की वैल्यू, E की वैल्यू 1110 हो जाएगी और फिर 8 की वैल्यू 1000। इसमें से हम 10 बिट शुरू से काउंट करेंगे और उसे रिजर्व कर देंगे। यहाँ से 4, 5, 6, 7, 8 और 9, 10 यानी 0 तक की आईपी को हम रिजर्व कर देंगे। 0 तक की आईपी को हम रिजर्व कर देंगे। ये 10 बिट्स हमारे रिजर्व हो गए। तो हमारे पास जो आपको 8 में बच रहा है वो 00 बच रहा है, ये 2 बिट रिजर्व नहीं है। ये 2 बिट कुछ भी बाइनरी नंबर सिस्टम हो सकते हैं। तो अगर हम बाइनरी में ऑप्शन देखें तो ये 00 हो सकते हैं, 01 हो सकते हैं, 10 हो सकते हैं या 11 हो सकते हैं। तो मैक्सिमम पॉसिबल ऑप्शन जो इसके हैं वो हम सारे देख लेते हैं। उससे हमें पता चल जाएगा कि कौन कौन सी रेंज है जो प्राइवेट लिंक लोकल आईपी के लिए रखी गई है। लिंक लोकल आईपी के लिए इन 00 के सारे ऑप्शंस देखें अगर तो ये हो जाएगा 00, 01, 10 और 11। ये 4 ऑप्शन पॉसिबल है इन दो के लिए। इन चारों की वैल्यूज़ क्या हो जाएगी, FE8, FE9 और उसके बाद 10 होगा। 10 को हम लिखते हैं FEA, ये वैल्यू इसकी 10 हुई, इसको हम FEA लिख सकते हैं। और 11 यानी 11 हुई, इसको हम FEB लिख सकते हैं। तो 10 को हम लिखेंगे A और 11 को लिखेंगे B। तो हम कह सकते हैं कि FE8, FE9, FEA और FEB से स्टार्ट होने वाली आईपी को अपीपा आईपी लिंक लोकल आईपी कहते हैं। FE8, FE9, FEA और FEB, इन 4 से अगर हमारी आईपी शुरू हो रही है तो हम उसे लिंक लोकल आईपी कहेंगे।
लिंक लोकल मैंने आपको डिफाइन कर दिया। अब आप पहचान सकते हैं, अगर शुरू में ये 4 आईपीज आ रही हैं तो आप कहोगे कि ये लिंक लोकल आईपी है। ठीक इसी तरह अगर हम यूनिक लोकल आईपी को डिफाइन करना चाहें कि किस किस रेंज से स्टार्ट होने वाली आईपी यूनिक लोकल होती है, उसे भी देख लेते हैं। यूनिक लोकल आईपी के लिए यूनिक लोकल आईपी इज जस्ट लाइक योर प्राइवेट आईपी। तो प्राइवेट आईपी आपकी क्या होती है, रिजर्व होती है। आईपी वर्जन 4 में भी रिजर्व रखा गया है। ठीक इसी तरह यूनिक लोकल आईपी आईपी वर्जन 6 में भी रखी गई है और वो है FC00:7। एफ की वैल्यू मैंने आपको 111 बता दी। सी की वैल्यू यहाँ देखें तो 1100 होती है। ये आईपी यहाँ रखते हैं यूनिक लोकल डिफाइन करने के लिए। तो आपकी वैल्यू होगी 1111 और सी की वैल्यू होगी 1100। तो यूनिक लोकल की आईपी होती है हमारी FC00:7 पर। ये रिजर्व आईपी होती है। इस पर हम एफ की वैल्यू रखेंगे। एफ की वैल्यू हमारी होती है 1111 और सी की वैल्यू होती है 1100, जिसमें से हमारे 7 बिट्स हमारे रिजर्व होंगे। 7 बिट्स हमारे रिजर्व होंगे। 7 बिट्स को हम यहाँ रिजर्व कर देंगे तो हमारा एक बिट यहाँ बचेगा जिसको कि हम चेंज कर सकते हैं ज़ीरो को। तो ज़ीरो की जगह क्या आएगा, 1 आ सकता है। तो ये एफ सी या एफ डी हो जाएगा क्योंकि 1100 सी होता है और 1101 डी होता है। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि एफ सी या एफ डी से स्टार्ट होने वाली आईपी को हम यूनिक लोकल कहते हैं। ठीक इसी तरह अगर मैं ग्लोबल आईपी की बात करूं तो ग्लोबल आईपी यानी पब्लिक आईपी 2000:3 से शुरू होती है, जिसके 3 बिट रिजर्व होते हैं। तो 3 बिट को हम रिजर्व कर देते हैं तो हमारा सिर्फ 0 बचा, जो कि हम बाइनरी में अगर कन्वर्ट करें तो ये 2 या 3 हो जाएगा। 2 या 3 से स्टार्ट होने वाली आईपी को हम क्या कहेंगे, पब्लिक आईपी कहेंगे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमारी पब्लिक आईपी हो गई 2 या 3 से स्टार्ट होने वाली आईपी। नेक्स्ट है आपका लूप बैक आईपी। लूप बैक आईपी अगर आईपी वर्जन 4 के लिए हम कहें तो 127 रिजर्व होती है। ठीक इसी तरह अगर हम आईपी वर्जन 6 की लूप बैक आईपी देखें तो $1 होती है। $1 को मैं आपको चेक कर भी करा देती हूँ। $1 से पिंग कराइए, ये आपका रिप्लाई दे रहा है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि ये आपके आईपी वर्जन 6 की लूप बैक आईपी है। तो इस तरह से